छोटा सा दिखने वाला ये पक्षी दुनिया का सबसे अनोखा उड़ने वाला चमत्कार है। मिलिए हमिंग बर्ड से, जो इतना हल्का होता है कि 1 रुपए के सिक्के से भी कम वजनी होता है। लेकिन रुकिए, बात सिर्फ वजन की नहीं है। ये दुनिया का इकलौता पक्षी है जो आगे और पीछे दोनों दिशाओं में उड़ सकता है। और इतना ही नहीं, ये हवा में एक ही जगह पर टिककर भी उड़ सकता है, जैसे हेलीकॉप्टर। इसके पंख 1 सेकंड में करीब 70 बार फड़फड़ाते हैं, जिससे एक हल्की सी हमिंग यानी कि गुनगुनाहट जैसी आवाज आती है। इसीलिए इसका नाम पड़ा हमिंग बर्ड। साथ ही ये पक्षी इतना ज्यादा एनर्जेटिक है कि हर दिन अपने वजन से 2 गुना ज्यादा खाना खा जाता है। ऐसे और जबरदस्त फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।